मेरे चैनल पे आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एंड्रॉयड फ़ोन के लिए सबसे बेस्ट रिंगटोन्स के बारे में और 3D रिंगटोन्स के बारे में भी। तो दोस्तों, बहुत ही अच्छा रिंगटोन है ये। अगर दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको रिंगटोन प्ले करके भी आवाज़ सुना के भी दिखाऊंगा। काफ़ी अच्छा रिंगटोन है ये। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ गूगल प्ले स्टोर पर। तो गूगल प्ले स्टोर पर चलते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको टाइप करना है 3D रिंगटोन्स फॉर एंड्रॉयड फ़ोन। तो ये देखिए, मैंने टाइप कर रखा है तो ये आ गया। ये सबसे ऊपर जो रिज़ल्ट शो कर रहा है, आपको इसको ही डाउनलोड कर लेना है। तो इसकी डाउन देख लेते हैं। 100,000 डाउनलोड है, 4.2 की रेटिंग है, जो कि बहुत ही बेस्ट रेटिंग है। गूगल प्ले स्टोर पर काफ़ी अच्छी रेटिंग मानी जाती है। सॉरी। तो दोस्तों, अब इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन हो रहा है ये। तो दोस्तों, इसमें ये देख लीजिए आप कि इसमें काफ़ी सारे रिंगटोन आपको मिल जाएंगे, जिसमें 3D रिंगटोन्स है। ये सारे दुनिया भर के रिंगटोन है, बहुत है। इतना आपके लिए काफ़ी होंगे। इसमें से आपको 100% कम से कम अगर 30-40 रिंगटोन है तो 20 तो आपको पसंद आएंगे ही। बाकी रिकमेंडेड में आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिंगटोन है इसमें जो आपको मतलब लगे कि हाँ ये चाहिए, तो ये आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों, इसी में काफ़ी अच्छे अच्छे रिंगटोन है। तो चलिए मैं आपको एक आध रिंगटोन की आवाज़ भी सुना दूंगा। तो दोस्तों, चलिए कोशिश करता हूँ मैं। अब आवाज़ क्लियर आती है कि नहीं ये कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन कोशिश करता हूँ आपको सुनाने की। तो दोस्तों, चलिए शुरू करता हूँ। तो आई होप दोस्तों आपको पसंद आया होगा। साउंड अगर क्लियर ना हो तो उसके लिए सॉरी। लेकिन सॉरी दोस्तों, मैं ये आपको बताना भूल गया कि आप रिंगटोन सेट कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन पर। तो जैसे मान लीजिए ये रिंगटोन चूज़ कर लीजिए आपने, तो इस पर ये 3 डॉट आप देख सकते हैं। ये 3 लाइन किसी पे भी सब पे है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये लोडिंग पे आ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ से जो ये म्यूज़िक का आइकन आपको दिख रहा है, ये 3 डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सेटस पे आएगा रिंगटोन। इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका देखिए 3D रिंगटोन डिफ़ॉल्ट रिंगटोन पे सेट हो जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों। तो आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके लिए बहुत ही बेस्ट रिंगटोन है। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो